जिन लोगों को खांसी बार बार लग जाती है, गला ख़राब रहता है, ज़ुकाम रहता है और बार बार इस तरह के मसले मसाइल से गुजरना पड़ता है, तो उसके लिए आपको मैं बहुत आसान और हर्बल चीज़ बताऊंगी। घरेलू टोटका है, बहुत ही आसान है। आपने क्या करना है कि लौंग ले लेने, इलायची ले लेनी है। इन दोनों को आपने तवे पे हल्की आंच पर थोड़ा सा भून लेना है। हल्का सा भूनना है, आपने जलाना नहीं है, हल्की आंच पर भूनना है। भूनने के बाद आपने इसको पीस के इसका पाउडर बना लेना है। इस पाउडर को आपने चुटकी में थोड़ा थोड़ा सा लेकर चाटते रहना दिन में। अगर छोटे बच्चे को देना है आपने, तो उसमें अंदर थोड़ा सा आपने शहद शामिल कर देना है। शहद शामिल करने के बाद आपने बच्चे को देना है, बच्चा उसे चाट लेगा। इससे आपको खांसी का मसला नहीं होगा, आपका गला ख़राब नहीं होगा, आपको बार बार ठंड नहीं लगेगी, यानी कि जैसे बच्चों को सर्दी हो जाती है अक्सर, तो